गुड मॉर्निंग दोस्तों। आज मैं आपको जूसर मिक्सर ग्राइंडर को अनबॉक्स करके उसको कैसे इस्तेमाल किया जाता है, उसकी क्या क्वालिटी होती है, कितने वाट का आपको लेना चाहिए, किस कंपनी का अच्छा होता है, उसकी प्राइसिंग क्या होती है और उसकी वारंटी क्या होती है, उसके बारे में आपको पूरी जानकारी दूंगा। तो बने रहिए। मेरा नाम विनोद उपाध्याय है। आपका फेवरेट चैनल आप देख रहे हैं डेमोस्ट्रेशन गुरु। मैं समय समय पर कई तरह के इलेक्ट्रॉनिक प्रोडक्ट को अनबॉक्स करके और उसका पूरा डेमोस्ट्रेशन देता हूं। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया है तो इसे ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें, ताकि जब भी मैं कोई वीडियो बनाऊं तो आपका उसका नोटिफिकेशन आपको मिले, आप उसे देखें और उसकी पूरी जानकारी प्राप्त करें। आइए देखते हैं।